सो लेट्स डू द फर्स्ट टेक्निक, और वो टेक्निक का नाम है भ्रामरी प्राणायाम। बहुत सिंपल टेक्निक है, इट्स अ वेरी सिंपल इजी टेक्निक। एंड भ्रामरी प्राणायाम इज नथिंग बट यू नो जो नेचर, देखो कैसा एक्सट्रैक्शन होता है। जो मधुमक्खी है और जो हनी बी है, भंवर है, वो जो शहद निकाल रही है फ्रॉम द फ्लावर्स, दैट इज नॉट हार्मिंग द फ्लावर्स। वो फूल को या वो पौधे को कोई तकलीफ नहीं हो रही है उसमें से। तो कुदरत का एक्सट्रैक्शन का, कुदरत का लेन देन का काम कैसा है, ये मधुमक्खी के जैसा है। बट हमारे लेन देन का काम कैसा रहता है कि एक का फायदा होता है, दूसरे का नुकसान हो सकता है, right? So this is the nature's way of balancing, and let us learn from this technique. And this is a very simple technique but a very powerful technique. Okay, इसको मैं I'll give you the background and then we'll go to the technique. ये technique में there is a research by American Society, and ये research is a published research, and they are saying कि नाइट्रिक ऑक्साइड की मात्रा हमारे नेजल पैसेज में नाइट्रिक ऑक्साइड बढ़ता है बिकॉज व्हेन वी डू भ्रामरी प्राणायाम। और नाइट्रिक ऑक्साइड जो है, इट हैज गॉट अ फंक्शन व्हिच इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द इम्यूनिटी को बढ़ाता है। सो ये हमारे फायदे की चीज है। नाइट्रिक ऑक्साइड और भी बहुत सारे काम करता है। ओके, ब्लड क्लॉटिंग प्रिवेंट करता है, ऑब्स्ट्रक्शन होगा आर्टरीज में तो कम करता है। तो जिसको हाइपरटेंशन है वो ना भ्रामरी प्राणायाम करे, राइट। जिसको हाइपर ब्लड प्रेशर है वो भ्रामरी प्राणायाम करे, राइट। वो इट वर्क्स इन अ डिफरेंट वे, बहुत सारी चीजें, बट हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत फायदे की चीज है भ्रामरी प्राणायाम। एक और छोटी सी बात बिफोर वी गो इनटू द प्रैक्टिस। भ्रामरी जो मकार है, जो गुंजन जो है, दैट इज लाइक द मकार, ओमकार में का जो सबसे श्रेष्ठ नाद है, सबसे पावरफुल जो स्वर है, वो है मकार। अकार, उकार और मकार, राइट। हम लोग मराठी में कहते हैं, वो श्लोक है, अकार तो ब्रह्मा, उकार तो विष्णु, मकार महेश, नाम जासे, ओमकार स्वरूप श्री गणेशाचे। सो ये मकार के जो वाइब्रेशन है, आप देखेंगे कि वाइब्रेशन सबसे सटल है और उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत कम है। इसका मतलब मन को शांत करने वाला ये प्राणायाम है। तो चलो हम लोग इसका अनुभव करते हैं, राइट। हमने समझ लिया इसको क्या करना है। तो भ्रामरी प्राणायाम इज अ माइंड को, मन को शांत करने वाला और इम्यूनिटी को बढ़ाने वाला प्राणायाम है। इतना ध्यान में रखिए। बाकी हम अभी उस पर प्रैक्टिस करते हैं तो आपको इसका समझ में आएगा। मैं एक बार इसको करके दिखाता हूँ एंड देन वी विल डू इट ऑल टुगेदर। क्या करना है अपने को, श्वास लेना, दीर्घ श्वास लेना। विल टेक अ डीप ब्रेथ। श्वास लिया और श्वास छोड़ते समय हम वो भ्रामरी के जैसी गुंजन करेंगे। सो श्वास लिया, लंबा श्वास, टेक अ डीप ब्रेथ। ऐसा आवश्यक नहीं कि 4 सेकंड ले, 5 सेकंड ले, 10, जो भी आपको जितना जितना आपकी क्षमता है, सो उतना श्वास लीजिए। और श्वास छोड़ते समय ये भ्रामरी की हम आवाज करेंगे, राइट। सो दैट आप, एंड देन सेकेंड पार्ट जो सो एक पहला पार्ट है इज द टेक्निक पार्ट ऑफ इट, राइट। श्वास लेना, श्वास छोड़ते समय भंवर की जैसी, भ्रामरी की जैसी आवाज करना, नंबर 1। दूसरी बात जो है वो अपने मन को उसमें लगवाना, या यू कनेक्ट द माइंड टू द प्रैक्टिस।
बहुत बार क्या होता है कि हाँ मैं बहुत योगा करता हूँ, मैं इतने साल से करता हूँ, राइट, बट आई एम स्टिल इन दैट फिजिकल प्रैक्टिस। मैं श्वास लिया, आवाज किया, हाँ कितने बार करना था, 5 बार, हाँ ठीक है 5 बार कर लिया, राइट, बट उसका आनंद हमने कभी लिया नहीं, मन हमने कभी उसमें लगाया नहीं, वो उसका मकसद क्या है कभी समझा नहीं, राइट। उसका मकसद क्या है, इम्यूनिटी को बढ़ाना, उसकी जगह पोजीशन कहाँ पे है, अपने नासिका में है, नेजल पैसेज में, नेजल रीजन में। वो जो आवाज है, उसके वाइब्रेशंस कहाँ आएंगे आपको, नाक के आसपास आएंगे, पूरे स्कल में, पूरे शरीर मतलब फेशियल रीजन में आपको मिलेंगे, सिर में उसके वाइब्रेशंस मिले। तो आपने देखा होगा वो घंटा नाद मैंने बताया था उसमें। तो आफ्टर यू रिंग द बेल, मंदिर में हम जब घंटी बजाते हैं, घंटा बजाते हैं, उसके बाद में करीब 7 सेकंड तक वो वाइब्रेशंस गूंजते रहते हैं, बट हम वो टांग बजाते हैं और फिर आगे चले जाते हैं, वी आर नेवर एब्जॉर्बिंग दोज वाइब्रेशंस। सो नेक्स्ट टाइम आप मंदिर में जाके घंटी बजाएंगे तो वहां रुकिए फॉर अ फ्यू सेकेंड्स एंड एक्सपीरियंस दैट वाइब्रेशन, इट विल बी अ डिफरेंट एक्सपीरियंस। सो एक बार फिर से करते हैं, आई विल एक मिनट, somebody is waiting, yes, take a deep breath, श्वास लीजिए लंबी गहरी, take a deep breath, exhale and do that humming sound. And be with the practice, right? आप देखिए वो वाइब्रेशंस हो रहे हैं, राइट, इट मे बी सटल, हम थोड़े ध्यान नहीं दे रहे होंगे उसमें, बट देयर विल बी सम वाइब्रेशंस व्हिच यू कनेक्ट विद देम। नहीं, नॉट पॉसिबल दैट इमीडिएटली आपको सारे डायमेंशंस का अनुभव आ जाएगा, बट क्वाइटली थोड़ा सा हम शांत से हो जाएंगे तो यू विल सी किट एंड यू विल फील द डिफरेंस कि नहीं ये सिर्फ करना और उसके साथ उसका एक्सपीरियंस, वी ऑलवेज यूज द वर्ड एक्सपीरियंशियल थिंग, अनुभव, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। शास्त्रों में तो लिखा है, बुक में तो लिखा है, रिसर्च में तो लिखा है कि उन्होंने तो एक्सपेरिमेंट किया है कि इसका फायदा होता है, बट वो फायदा मुझे हो रहा है कि नहीं, आई शुड बी अवेयर। मेरा अवेयरनेस यदि बढ़ा, इफ आई एम कॉन्सेंट्रेटिंग, इफ आई एम इन टू द प्रैक्टिस, इफ आई एम डूइंग इट करेक्टली एंड परफेक्टली, तो फायदा हमको उसका ज्यादा होगा, राइट। एक बार और करते हैं, लेट्स डू इट वन मोर टाइम, टेक अ डीप ब्रेथ, एक्सेल विथ हमिंग साउंड, भ्रमरी की जैसी आवाज हम करेंगे, आंखें थोड़ी बंद रखे 2-3 सेकेंड के लिए, जस्ट फील द वाइब्रेशंस। गुड। सो for all those people who are having hypertension, blood pressure, या ऐसे कोई related ailment है, तो इसको आप कीजिए। कितने बार की करना, एटलीस्ट 5 to 7 times, राइट। थोड़ा रुक जाइए, दोपहर को कर सकते हैं, शाम को कर सकते हैं, राइट। इट इज नॉट वो कोई पेट के साथ में खाना खाने के बाद नहीं करना चाहिए, या इमीडिएटली डोंट डू आफ्टर फूड, खाने खाने के बाद मत कीजिए, बट हो सकता है 1 आध घंटे के बाद आपको लगा कि अरे थोड़ा मन एक्साइट हो रहा है, तो यू कैन क्वाइटन द माइंड विद द हेल्प ऑफ भ्रामरी प्राणायाम, तो उसका उपयोग कीजिए, राइट। ये सब शास्त्रों में हमारे ऋषि मुनियों ने जो टेक्निक्स दिए, योगाचार्यों ने, तो इसका उपयोग हमने करना चाहिए, राइट। हम उसका उपयोग नहीं करेंगे तो इट विल बिकम सब इट विल बिकम जस्ट वो म्यूजियम का मतलब टेक्स्ट बुक में ही रहेगा सारी चीजें, एंड दैट इज नॉट अ गुड थिंग टू, हमारी विद्या, हमारा शास्त्र, हमने यदि उसका इस्तेमाल नहीं किया
तो कौन करेगा? Who else will do? Okay. So we'll go ahead. So Bhramari Pranayam, wonderful pranayam, very simple pranayam, and it will remove your, reduce your stress, you'll quieten your mind. हमारे गोविंद गिरी जी स्वामी जी है और वो बोलते हैं कि वो ब्रेन टॉनिक है, मन को इंस्टेंटली शांत करता है. क्यों? Why? Because the frequency of Bhramari Pranayam is delta frequency. वो जो ऑलमोस्ट डीप स्लीप स्टेज के आसपास की जो फ्रीक्वेंसी है वो उसकी फ्रीक्वेंसी है. सो दैट इज सो वेरी मन बिल्कुल शांत हो जाता है, प्रोवाइडेड वी फॉलो द प्रॉपर इंस्ट्रक्शन. नहीं तो फिर हाँ, अरे क्या हो रहा है, वो मोबाइल में मैसेज आया क्या, तो सब भ्रामरी प्राणायाम चला जाएगा. सो डोंट गेट इनटू थिंग. सो जो करना है तो 5 मिनट कीजिए, बट डू इट विथ फुल अटेंशन एंड देन डोंट